2021 मॉडल 19-20 अशोक लीलैंड 21 फुट लंबी गाड़ी है, 58,000 किलोमीटर चली है। 20.5 लाख रुपए गाड़ी का डिमांड आस्किंग प्राइस है, बाकी प्राइस नेगोशिएबल है। हिमाचल की परी देख सकते हो कितनी सुंदर गाड़ी है। ये आपको मीटर की पूरी एक्चुअल रीडिंग है और ऐसा कुछ कैबिन का व्यू है। और इसमें LCD वगैरह पूरा पीछे ट्राला बना है और LED अगर दिखाऊं आपको छोटा टीवी लगा है LED। बिल्कुल आपको बस लेकर चलानी है गाड़ी, तो आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं पूरी वीडियो इसकी लेकर आऊंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कमेंट जरूर कर दीजिएगा, मैं आपको नंबर डाल दूंगा।